Assalamualaikum to my all subscribers and viewers। आज जैसा कि टाइटल देख रहे हैं कि भी रिव्यू करने जा रहा हूँ मैं डिवाइस जो जी मेरे पास है स्पीकर डिवाइस जो मैं यूज़ करता हूँ और ऑन भी कर रहा हूँ। और राइट नाउ इस टाइम मैं आपको रिव्यू करवाता हूँ इसका। बहुत अच्छी डिवाइस है, मैं रिकमेंड भी करूँगा कि भी ये मॉडल अमूमन बहुत कम आता है। ये जब मैंने लिया था तब इसका ये था कि भी एक लास्ट ही मॉडल ये एक पड़ा हुआ था। बकाया दूसरी कंपनीज भी हैं, वो चाइना और कह लो कि भी चाइना मेड होते हैं या दूसरे। ये था ये वाहिद जो सा है कि भी स्पीकर का या इस कंपनी का है। पहले भी मैंने यूज़ किया हुआ दूसरे स्पीकर मेरे पास थे, उसमें 5 चैनल था वो तो, लेकिन उसमें ये था कि भी कभी आज तक यानी कि भी कंप्लेंट वाला सीन ही नहीं है। भाई तू तो चुप कर जा, ठीक है। तो इसमें ये सीन था कि भाई इसका साउंड ही कभी डिस्टॉर्शन आती, ज़्यादा फटता नहीं है वो जो सा स्पीकर्स में ये वो मामला आते हैं, ठीक है। तो रिव्यू की तरफ चलते हैं, रिव्यू आपको करवाते हैं। ये ये है डिवाइस मॉडल A380i जो से ऑन करता हूँ। ट्रॉली स्पीकर, ट्रॉली इजी टू कैरी आउटडोर और इंडोर जो भी है इसके साथ। हाँ जी, तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। रिकॉर्डिंग प्लेबैक है, इंडोर आउटडोर क्रियोके मोड, माइक्रोफोन प्रायोरिटी। बैटरी टाइमिंग इसकी 8 से 12 घंटे है विदाउट चार्जिंग, यानी कि भी चार्ज करके एक बार ही बस चार्ज करना है 8 से 12 घंटे निकाल लेगा। बहुत अच्छा, और मैंने 8 घंटे तक इसको निकाला है बहुत, यानी कि मैं ज़्यादा यूज़ ही नहीं, घर में ज़्यादा यूज़ ही नहीं करता। तो बाहर किसी पार्टी वगैरह पे अगर जाना हो तो समटाइम्स ले जाता हूँ, ठीक है। और प्रीवियस ट्रैक बैक, प्ले पॉज, ये सारी ऑप्शन है। इनपुट सिलेक्शन है, टीवी कार्ड भी लगता है, और यहाँ पे इसकी चार्जिंग है ऑन ऑफ, और यहाँ पे ये पावर इनपुट है चार्जिंग के लिए। ये है, ये माइक के लिए है। वॉल्यूम, ट्रेबल, बेस बहुत अच्छी है इसकी, फुल की हुई है। रिवर्ब और माइक वॉल्यूम। हाँ, माइक से याद आया कि भी इसके साथ एक माइक भी अटैच्ड तो नहीं, वायरलेस माइक है, दिखाता हूँ। ये माइक है और ये इसके साथ होल्ड हो जाता है लाइक दिस इज़ अ डिवाइस आई ओन। बहुत अच्छी डिवाइस है और मैं रिकमेंड भी करना चाहूँगा, अगर किसी दोस्त ने रखनी हो तो ऐसी डिवाइस रखे भाई। अच्छा है, अच्छी कंपनी है और डिवाइस। ये माइक भी ऑन करते हैं। ये क्या हो गया रे, ठीक है, बंद करो इसको। और इसके बाद इसका साउंड भी चेक करवाते हैं। साउंड गाना एक मैंने लगाया हुआ था प्लेबैक में, चलो जी गाना भी चल पड़ा। Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. हाँ जी, तो साउंड देख लिया। ये है आज की चलो भी डिवाइस मेरी जो सी यूज़ कर रहा हूँ, और आज के लिए थोड़ी सी वीडियो इतनी ही है काफ़ी। और बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। भाई वर्किंग कर रहा है अभी, और भी चीज़ें आ रही हैं और राइड भी हो रही हैं, और इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ों के साथ आएंगे इंशाल्लाह। और कीप सपोर्टिंग एंड अ लॉट ऑफ लव फॉर यू ऑल गाइस। कीप सब्सक्राइबिंग। अल्लाह हाफिज़। Yeah.